अब सबसे पहले मैं आपको यहाँ प्रॉब्लम्स बताता हूँ, समस्या बताता हूँ, ठीक है। मैंने कहा भाई टेलीग्राम चैनल यहाँ पे ज्वाइन कर लो, जिसमें हम लोग बातचीत करते हैं कि क्या कैसे अरेंजमेंट किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद इतना सारा कमेंट आप जाकर वीडियो में खुद से देख सकते हो, क्या परेशानी है क्या नहीं परेशानी है। मैं कुछ कमेंट्स आपको बता देना चाहता हूँ, मैं यहाँ भी पढ़ के आपको बता दूंगा। लिखा है बहुत सारे लोगों ने कि सर जब हम टाइपिंग करने गए तो सिस्टम खुद से ऑफ हो गया था, उसके बाद फिर जब दूसरे सिस्टम पे लॉग इन किया गया तो वो टाइम चलता रहा, वो टाइम रुका नहीं, और लॉग इन करने के बाद हमको बहुत ज्यादा मेरा जो पैराग्राफ है वो आपका छूट गया, ठीक है। दूसरा चीज कि सर टाइपिंग करते करते ऑटोमेटिक से फॉन्ट चेंज हो जाता था। हम और आप मिलकर इस एग्जाम का री एग्जाम डेट भी हम लोग यहाँ पे निकलवा सकते हैं अगर हम लोग एक काम करें तो। नाम, ठीक है, उसके बाद सेंटर का नेम, सेंटर का नाम, और जो भी आपको प्रॉब्लम हुआ है, ठीक है, जो भी आपको परेशानी आई है, चाहे कीबोर्ड से रिलेटेड हो, चाहे आपके टाइम से रिलेटेड हो, चाहे आपके लॉगिन से लॉगआउट से रिलेटेड हो, या फिर सबमिट से रिलेटेड हो, फिर ऐसा कोई परेशानी जिसको आपको लगता है कि कहना चाहिए, सही में कहना चाहिए। देखते हैं कितने लोग मेरे पास आते हैं और कितने लोग बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं भाई। तो नाम, सेंटर, जो आपका परेशानी हुआ है, ये सारा का आप एक फॉर्मेट पहले तैयार कर लो, ठीक है। फॉर्मेट तैयार करके मैं एक आपको ईमेल बताऊंगा, इस ईमेल पे हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्टली वहां पे कल 10 से 11 बजे से हम लोग